गुड़िया रानी, तुम अपना डम्फर ट्रक का ट्रॉली पे लोड क्यों हो? अरे मैं तो आज दुकान जाऊंगा लूटस कुरकुरे खरीदने के लिए। अरे तुम लूडस कुरकुरे क्यों खरीदोगी? अरे मुझको लूडस कुरकुरे खाने का मन कर रहा है, इसीलिए मैं लोड हूँ अपना डम्फर ट्रक में। ओह ठीक है, चलो डम्फर भाई साहब जल्दी चलो लूडस खरीदने चलो। कहीं देखना गुड़िया रानी, तुम पीछे पलट मत जाना। चलो ट्रक गाड़ी जल्दी चलो, गुड़िया को लेके दुकान चलो। चलो गुड़िया रानी, तुम्हारा ट्रक गाड़ी दुकान जा रहा है। अरे ट्रक गाड़ी रुको, ये देखो इधर तो। अरे बच्चों ये तो गाड़ी है, देखो कितना ऊंचाई है। बच्चों चलो सबसे पहले बच्चों इस गाड़ी को देखते हैं। देखो इसका नाम पता नहीं है, इधर कुछ नहीं है क्या? अरे बच्चों इसका तो टायर ही नहीं है, इसीलिए इसका हमको नाम नहीं पता आ रहा है। चलो इसका टायर मिलेगा तो अटैच कर देंगे, इधर देखते हैं मिलेगा क्या नहीं। और ये कौन सा गाड़ी है? चलो बच्चों देखते हैं। अरे बच्चों ये तो जंगल सफारी है, देखो कितना अच्छा जंगल सफारी। बच्चों देखो, और इसमें बच्चों ये लाइन दिखा रहा है, वो लाइन जीरा सबको लोडिंग करके ये जंगल गाड़ी बहुत स्पीड से ऐसे जाएगा। और बच्चों इसका टायर कहाँ है, हमको देखना भी है। अरे बच्चों ये तो एजेंटी ट्रैक्टर है, देखो ये एजेंटी ट्रैक्टर का तो टायर चारों है बच्चों, देखो। और इसका टायर क्यों नहीं चारी है? देखो अरे ये किसका टायर हो सकते हैं बच्चों? ये वाली टायर सेम ही है। ओ बच्चों इसी का है। चलो बच्चों जल्दी से हम अटैच कर देते हैं। चलो ये देखो बच्चों ये बनकर तैयार। अब पाम ट्रैक्टर एजेंटी ट्रैक्टर साथ में चला जाओ। चलो ट्रक गाड़ी जल्दी चलो दुकान चलो। अरे बच्चों ये देखो इधर तो बहुत बड़े खड्डे हैं बच्चों, और खड्डे में ये क्या गिरे हुए, चलो देखते हैं। अरे बच्चों ये तो फोर्ड ट्रैक्टर है, देखो फोर्ड ट्रैक्टर बहुत प्यारा है। और ये कौन सा गाड़ी है बच्चों? ये एजेंटी ट्रैक्टर। 4 ट्रैक्टर मिला हमको, इतना छोटा और क्यूट। और ये सब तो साथ में ही जाएंगे। अब चलो ट्रक गाड़ी हमको इस बड़े वाले खड्डे से ही जाना है। चलो कहीं देखना ट्रक गाड़ी गुड़िया रानी नहीं गिर जाए इस खड्डे में। चलो ये देखो बच्चों ट्रक गाड़ी ने अपना गाड़ी को ध्यान से निकाल लिया। अरे बच्चों ये देखो इधर ये कौन सा गाड़ी इतना ज़्यादा मिट्टी में दबा है? चलो बच्चों देखते हैं। चलो अरे बच्चों ये तो केटीएम कार है बच्चों, देखो कितना प्यारा है केटीएम कार, कितना बड़ा भी है बच्चों। ये देखो मुझे मैं हो गया लेट। अरे गुड़िया रानी रास्ते पर तो बहुत सुंदर गाड़ी दिखाई दे रहे हैं हमको। अब लगता है बहुत लेट होगा बच्चों। और ये कौन सा गाड़ी है? ओ ये तो ट्रेन है बच्चों। और ये तो डंपर ट्रक, हमसे छोटा डंपर ट्रक बच्चों। अब चलो ट्रक गाड़ी गुड़िया रानी को लेके आगे चलो गुड़िया रानी लेके आगे चलो।
चलो ट्रक गाड़ी, जल्दी चलो जल्दी चलो चलो। अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये तो कौन सी गाड़ी है? अरे बच्चों, ये तो रेसिंग कार है। और ये कौन सी गाड़ी है? चलो देखती। और ये घोड़ा गाड़ी है, इसमें लोडिंग था, लगता है ये खरीद के लेके जा रहा होगा शायद। चलो जाओ घोड़ा गाड़ी, चलो। लगता है और लेट होगा दुकान जाने में बच्चों। चलो गाड़ी, चलो। अरे अरे बच्चों, ये देखो इधर, ये कौन सा गाड़ी है बच्चों, जितना ज्यादा मिट्टी में दबा है। चलो मिट्टी साइड करके देखते हैं बच्चों, चलो। अरे ये तो गुड़िया रानी। बच्चों, गुड़िया रानी तुम भी नहीं गई दुकान? चलो हमारे साथ चलो। ये गुड़िया रानी भी है हमारे साथ। चलो ट्रक गाड़ी लेके चलो, दोनों गुड़िया रानी को लेके चलो। अरे उसका ट्रॉली गिर गई। ये देखो लोडिंग हो गया फिर से, चलो। अरे रुको रुको बच्चों, अरे देखो देखो दुकान। अरे ये तो हमारा फार्म ट्रैक्टर और एजम्प्टी ट्रैक्टर में लोड है। देखो अब बच्चों, चलो हम बैककुट को खोल के बच्चों अपने इस जम्पर ट्रक का ट्रॉली में रखेंगे। चलो जल्दी से सब गुड़िया रानी को नीचे उतार देते हैं। अब चलो बच्चों, हमको नहीं बच्चों, ट्रक गाड़ी में नहीं लोडिंग करेंगे, इसमें ही लोडिंग कर देते हैं। चलो सबसे पहले इस वाले क्या, चलो। अरे गुड़िया रानी ये लो, तुम नूडल्स बोल रहे थे खाओगे, ये लो आ गया। अब तुम दोनों खाओ, चलो खाओ। अब हम अपना घर चलते हैं। बाय, लाइक एंड सब्सक्राइब बच्चों। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। हमारा वीडियो कैसा लगा बच्चों?